ओडिशार शासन भार बीजेपी सरकार संभाली शासन भार हाथ को नेबा परे ओडिशा को संपूर्ण निशा मुक्त करने बीजेपी सरकार प्रयास जारी रखी। एथिपाई बरगढ़ जिले में एसपी को निर्देश क्रमे निशा बेपारी मानक उपरे चढ़ाऊ करिछि पुलिस। पुलिस विभाग पाखरे आज सूचना थिला कि मालपड़ार ये गोटे घर अच्छी ये किसी मादक द्रव्य रही सूचना थिला। उपजिलापाल निर्देश क्रमे मु एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट हिसाब से प्रेजेंट रही ता घर सर्च करिवारु ता घर पाखापाखि 500 बोतल उपरे कफ सिरप बरामद कराई ता उपरे 200 स्ट्रिप मेडिसिन गोटे प्रकार कराई आउ प्राय 1200 डोज गोटे इंजेक्शन कराई जोटा को से मादक हिसाब से व्यवहार कर उद्देश्य बिक्री करने घरे रखाई सन्देह करा जाउची। परवर्ती तदंत जारी रही विषय आग को कौटू आसूला किए ताकू सप्लाय करथला से विषय जना पड़िबो। आज बरगढ़ टाउन थाना मालपड़ार एक निशा बेपारी घर उपरे पुलिस चढ़ाऊ करने सहित सेठारु 500 कफ सिरप 200 टिप्स निशा टैबलेट 1200 डोज निशा इंजेक्शन और विपुल परिमाणर टंका जबत करिछि। एपरिकी एही निशा कारोबार करुथिबा जणे अभियुक्त को मध्य गिरफ करने सहित अधिक तदंत आरंभ करिछि बरगढ़ टाउन थाना पुलिस। आज कोरेक्स इंजेक्शंस आउ नाइट्रोसम टैबलेट सीज होती डिटेल्स आपन को थाना रे कहबू। ये आगु अरेस्ट होकर फरवर्ड होता तेणु आउ किए इनवल्व अच्छा घरे से भी देखुचु इन्वेस्टिगेशन चलती आपको डिटेल्स मिल जाए। बरगढ़ हरिश्चंद्र भोई रिपोर्ट खबर ओडिशा।